हेलो एवरीवन, जय स्वामीनारायण। आई एम निशित चोटलिया फ्रॉम दिस श्री स्वामीनारायण इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी पार्ट गांधीनगर, रिप्रेजेंटेटिंग द सब्जेक्ट डिजाइन ऑफ एसी मशीन। इन विच प्रैक्टिकल सेशन वी आर डिस्कसिंग द डिजाइन ऑफ सबमर्सिबल मोटर। हियर वी ऑलरेडी डिस्कस द इंडक्शन मोटर डिजाइन एज वेल एज द मेन कंपोनेंट्स रिगार्डिंग द सिंक्रोनस मशीन डिजाइन। Now onwards, for the practical sessions, we are including the next part is a design of submersible motor. So, what do you mean by that submersible motor? Because in our routine life application or day by day application, we observe that we use the motor and mainly the applicable machine in our routine life is the motor in our domestic appliances. So for the submersible motor, where it is used for water tank or fill up the water tank or to withdraw the water from the bore, and so many applications of the motor is there. So we know that, and for particular that application which motor is used, that is submersible motor. So what is the difference, or what is the difference in the construction or next part of that particular motor, that how it is to differ from the design aspects, so that we are studying here the design of submersible motor. Clear? Okay, so let us start with the submersible motor. So normally we know that the submersible motor is used to drive the submersible pump. So हमें पता है कि पंप का काम क्या है, या फिर हमें ये चीज़ पता है। सो जैसे मैंने अभी बताया कि इट इज़ ऑल्सो इंडक्शन मोटर, बट इट इज़ द पर्टिकुलरली स्क्विरल केज मोटर। सो वी नो दैट स्क्विरल केज और स्लीपिंग मोटर्स आर देयर, एंड सबमर्सिबल मोटर पर्टिकुलरली इज द स्क्विरल केज टाइप ऑफ रोटर, सो दैट इट इज़ अ स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर। क्लियर? एंड मेनली व्हाट आर द सिमिलैरिटी इन द our induction motor and the submersible motor, that is the principle of operation and its general construction, both are the similar as the squirrel cage induction motor. But due to that, we can also say that the stator core and the winding for the three phases are also same for both the cases. But what is the difference mainly? That here we use the induction motor is underwater machine or underwater motor, so that its construction is specifically different, particularly its main parts like its core or its material that we use to form the core have specifically that it's can withstand in the water, as well as it is formed to work with the oil, because for the cooling purpose and winding friction purpose and so many purposes are there, so that we are using that. So mainly all parts of main of the corrosion resistance type material, because it is the underwater motor. Okay, then after the its diameter, that will be lesser compared to the squirrel cage motor, but its axle length is higher, and instead of using the ordinary bearing, we can use the thrust bearings. Here in the next slide, I also put the type of the bearings also in the our presentation, so that we can say that the which kind of bearings are there and why it is used. So mainly there are two types, as a wet type and dry type. So mainly in the wet type, we can say that the wet type के लिए अगर हम बात करें तो वो water या फिर clean water and oiled or emulsion of water and oil, that is filled with that. But in the dry type, the winding is the dry, because in wet type it is totally filled with the water, totally sunk in the water. That motor or our submersible motor is totally sunk in the our bore or water. So in specifically dry type submersible motor, that stator winding is dry, but remaining parts are the emulated of water and the oil. Clear? Okay. Now next construction point of view, we can say that the
कंस्ट्रक्शन पार्ट और मेनली कंस्ट्रक्शन पार्ट्स के अंदर हम देखें तो फ्रेम ऑफ द मोटर जो कि स्पेसिफिकली कास्ट आयरन की बनती है, स्टेटर वाइंडिंग जो कि उसके लिए हमने बताया कि वाइंडिंग वेट टाइप है तो वो टोटली संक रहेगा वाटर के अंदर, सो उसका मटेरियल और इंसुलेटर उस टाइप का होगा कि जो कोरोजन रेजिस्टिव हो, क्लियर। एंड स्टेटर वाइंडिंग के लिए बात करें कि उसकी कंडक्टिविटी ज़्यादा रहेगी, दैट यूज द एनल्ड कॉपर कंडक्टर्स इंसुलेटेड विद द पीवीसी एंड दैट शुड बी अप्रोप्रिएट फॉर वेट टाइप बिकॉज इट इज़ वर्किंग इन द अंडर वाटर टाइप। बट इन अदर टाइप ऐसे ड्राई टाइप तो उसके लिए बात कर रहे हैं कि उसका हाई कंडक्टिंग मटेरियल तो होगा ही और उसका इंसुलेशन भी अच्छा होगा, बट इट शुड हैव स्पेसिफिक ऑफ राउंड वाइंडिंग वायर विथ गुड डाई इलेक्ट्रिक दैट शुड बी यूज इन टू दी वेट कंडीशंस, क्लियर। ओके, नेक्स्ट वन इज द शाफ्ट एंड द रोटर। सो शाफ्ट इज वी नो दैट और वी कैन से दैट द शाफ्ट इज मेड ऑफ द कार्बन स्टील एज वेल एज रोटर आर फिटेड ऑन द शाफ्ट एंड द कॉपर दैट एम्बेडेड इन द स्लॉट्स, बट दिस रोड्स आर शॉर्ट सर्किटेड एट द एंड साइड्स जो कि हमने एंडिंग डिज़ाइन में ये चीज़ हमने बताई थी। तो इंडक्शन मोटर की वो थियरी भी आप यहाँ पे रिवाइंड करने के बाद या फिर समराइज करने के बाद ये चीज़ भी आप बता सकते हो। प्लस वन अनदर थिंग द डायनेमिक बैलेंसिंग ऑफ द रोटर एंड शाफ्ट इज मेड अप ड्यू टू दैट शाफ्टिंग, क्लियर। एंड प्रॉपर इपोक्सी पेंट इज यूज ऑन द इट्स आउटर फ्रेम सो दैट द रोटर दैट कैन रजिस्ट द वॉटर और कोरोजन इफेक्ट अफेक्ट्स लेस, क्लियर। ओके, सो ये बात हुई शाफ्ट के लिए। नाउ नेक्स्ट वन इज द बेयरिंग्स जो कि मैंने बेयरिंग के लिए अभी रिसेंटली बताया था कि थ्रस्ट बेयरिंग एंड रेडियल बेयरिंग्स कैन बी यूज देयर। सो थ्रस्ट बेयरिंग कहाँ पे यूज होता है, सो वो जो कि आपके रोटेटिंग पार्ट से जो कि पानी के अंदर रोटेट करता होगा तो वो हाइड्रोलिक थ्रस्ट को भी सस्टेंड कर सके इतना मजबूत होना चाहिए या फिर इट कैन विस्टैंड दी हाइड्रोलिक थ्रस्ट, क्लियर। सो दैट थ्रस्ट बेयरिंग आर यूज्ड देयर एंड रेडियल बेयरिंग जो कि व्हेन हमें पता है कि एप्लीकेशन के लिए जब हम इसे यूज इस्तेमाल करते हैं तो ये रोटेटिंग पार्ट है वो कंटिन्यूसली लुब्रिकेंट होना चाहिए विथ दी क्लीन वाटर बिकॉज जब पता ही है कि ये पानी के अंदर ही काम करने वाला है और वहाँ पे भी रोटेट तो करेगा ये एज ए मोटर है तो ऑब्वियस है कि वहाँ पे जब रोटेशन होगा तो उसकी वजह से वहाँ पे उसको प्रॉपर लुब्रिकेशन या फिर कूलिंग भी मिलना ज़रूरी है। मेन थिंग अभी इसके बाद जो हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कंस्ट्रक्शन के अंदर जो हमें कौन कौन सी चीज़ें याद रखनी या फिर कौन से पैरामीटर्स को हम दिमाग के अंदर रख के ये चीज़ बता सकते हैं, तो ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट अब आ रहा है कि प्रोटेक्शन अगेंस्ट दी एक्सटर्नल इम्प्योरिटीज़ बिकॉज जब पानी के अंदर काम करता है तो वी कैन से दैट पानी इज़ टोटली क्लियर ऐसा तो नहीं बोल सकते बिकॉज देर आर सम इम्प्योरिटीज़ आर देर दैट इज बेसिक थिंग एंड समटाइम्स स्लज इज़ देर और डस्ट पार्टिकल और सो मेनी टाइप ऑफ इम्प्योरिटीज़ आर देर, सो मोटर शुड बी प्रोटेक्टेड दैट यूज द केबल दैट यूज हैव द और दैट इज मेड अप फ्रॉम द ग्लैंड रबर सील एंड सो दैट कि भाई वो बोरवेल के अंदर जब हम उसे प्रॉपरली सेंड करते हैं तो उसके अंदर सेंड है या फिर डस्ट पार्टिकल या फिर ऐसे कोई भी इम्प्योरिटीज है तो उनसे हम इसे प्रोटेक्ट कर सके। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बन जाती है कि हमें वहाँ पे क्या यूज़ करना है एक्सटर्नल इम्प्योरिटीज से बचने के लिए केबल ग्राउंड रबर सील टाइप का मटेरियल यूज़ करेंगे और वहाँ पे रबर सील वहाँ पे यूज़ करेंगे उसकी वाइंडिंग और उसकी आउटर साइड पे, ठीक है। देन आफ्टर ब्रीदिंग अटैचमेंट जो कि ब्रीदिंग अटैचमेंट लाइक बेलो और डायफ्राम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो हमारी मोटर है जो कि वॉल्यूम वहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है कि टेम्परेचर के साथ वहाँ पे वॉल्यूम भी बढ़ता ना सॉरी वॉल्यूम के साथ टेम्परेचर भी ना बढ़े, क्लियर। और टेम्परेचर या फिर प्रॉपरली कूलिंग मिलता रहे, अल्टीमेटली हमारा पर्पज़ यही है। तो हम ये भी बोल सकते हैं कि प्रॉपरली कूलिंग या फिर प्रॉपरली कंपेंसेटेड रह सके हीटिंग से, क्लियर। ओके, नाउ इम्पोर्टेंट थिंग कि भाई आपको कोई रेफरेंस बुक, अभी हम एजुकेशन पर्पज़ से हम ये चीज़ देख रहे हैं लेकिन जब आप प्रॉपरली जॉब कर रहे हो या फिर कोई पर्टिकुलर डिज़ाइन के अंदर देख रहे हो तो हमारे काफ़ी स्टैंडर्ड्स होते हैं जो कि हमें स्टैंडर्ड्स फॉलो करने होते हैं। तो उसकी जो भी एनसाइक्लोपीडिया के अंदर आपको ये सारे स्टैंडर्ड्स की बुक्स मिल जाएगी
तो उसके अंदर ये चीज़ आप देख सकते हो कि भाई कौन से स्टैंडर्ड्स यहाँ पे मोटर वोल्टेज रेटिंग है, तो वो किस स्टैंडर्ड के ऊपर डिपेंड करता है, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स 585 एंड 1, जो कि 1962 1962 में जो आया था IS 585, उसके ऊपर डिपेंड करता है। और उसकी फ्रीक्वेंसी हमें पता है कि हम इंडिया के लिए या फिर एशियन कंट्री में नॉर्मली 50 हर्ट्ज़ पे काम करते हैं, एज वेल एज आउटपुट रेटिंग है जो कि 1978 का स्टैंडर्ड नंबर 325 पे वर्क करता है, एज वेल एज 996 जो कि 1979 में आया था, एज वेल एज स्पीड रेटिंग के लिए कौन से स्टैंडर्ड्स है या फिर उसकी क्या स्टैंडर्ड वैल्यू। बिकॉज़ ये सारे पैरामीटर्स मैंने यहाँ पे क्यों रखे हैं, तो ये सारे जो भी स्टैंडर्ड्स हैं या फिर उसकी स्टैंडर्ड वैल्यू, क्योंकि एक साथ मैंने इसीलिए बताया कि आप जब डिज़ाइन करते हो तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में होनी चाहिए। एंड देन आफ्टर इतने सारे जो भी पैरामीटर्स मैंने यहाँ पे मेंशन किए, उन सबको आप एक साथ फोकस करते हो तो आपकी डिज़ाइन के लिए प्रॉपरली, जैसे कि हमने 3 फेज इंडक्शन मोटर की डिज़ाइन की थी वहाँ पे यही चीज़ बताई थी कि एक एक स्टेप फॉलो कर रहे थे, वहाँ पे जो भी वैल्यू थी नॉर्मल डिज़ाइन इसकी भी सेम ही है जैसे कि इंडक्शन मोटर की थी, लेकिन पर्टिकुलरली कौन से स्टैंडर्ड जो कि वाटर रजिस्ट है या फिर अंडर वाटर काम करती है हमारी सबमर्सिबल मोटर, तो इसके लिए जो स्टैंडर्ड्स है वो सारे मैंने यहाँ पे इसलिए मेंशन किए हैं। और इसके स्पीड रेटिंग की बात करें तो 1500 या फिर 3000 RPM पे काम करते हैं, और रेटिंग प्लेट जो कि हम अपने हिसाब से प्लॉट करते हैं जिसके ऊपर हमारे जो मेन स्टैंडर्ड्स वैल्यू है वो सारी यहाँ पे मेंशन की है कि वो कैसे कैसे रहेगी। जैसे कि इंडियन स्टैंडर्ड्स 9283 फ्रॉम 1979 ईयर, इंडक्शन मोटर के लिए आपके जो भी इंडक्शन मोटर है तो उसके जो भी बेसिक रेटिंग्स हैं जैसे कि RPM हुई, ये सारी चीज़ें हैं वो सारी मेंशन करनी है, मेन ऑफ नेम ऑफ द मैन्युफैक्चरर और अ प्रोड्यूसर, देन आफ्टर मैन्युफैक्चरर ऑफ द फ्रेम बॉडी फॉर द रेफरेंस, टाइप ऑफ द ड्यूटी के लिए आपको याद ना हो तो कंटिन्यूस डिटर्मिनेंट या फिर कंटिन्यूस, ये सारी जो भी हमारी टाइप ऑफ द ड्यूटी है वो भी उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी इज ऑल्सो देयर, नंबर ऑफ फेजेस, रेटेड आउटपुट, रेटेड वोल्टेज एंड इट्स रेटेड करंट इज ऑल्सो देयर, स्पीड, और ये सारे जो पैरामीटर्स आपको मैंने यहाँ बताए, तो इन सारे पैरामीटर्स को आप जब कंसिडर करते हो तो उसके ऊपर से आप सबमर्सिबल मोटर की डिज़ाइन अच्छी तरह से कर सकते हो। तो आपके लिए जो कि प्रैक्टिकल सेशन का ये जो नेक्स्ट पार्ट था कि डिज़ाइन ऑफ द सबमर्सिबल मोटर, तो इसके अंदर ये जो पैरामीटर्स मैंने आपको मेंशन किए वही सारे आपको एक्सप्लेन करने हैं, और इसका आपको ड्राइंग नहीं करना है, लेकिन आपको मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि यही चीज़ आपको जो आपने डिज़ाइन प्रॉब्लम 1 मेंशन किया था उसके साथ ही यही आप ये ही आपका जो भी डिज़ाइन ऑफ द सबमर्सिबल मोटर है उसे वहाँ पे इंक्लूड करना है। क्लियर, होप सो यू गाइस हैव नो क्वेरीज रिगार्डिंग दिस, स्टिल इफ यू हैव एनी क्वेरीज यू कैन आस्क मी, टिल देन हैव अ नाइस डे, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, जय स्वामीनारायण।